ये हमारे साथ इन भैंस के मालिक मौजूद हैं और इनके मुताबिक ये भैंस पिछले 20 दिनों से कुछ भी नहीं खा पी रही और मुसलसल कमज़ोर होती जा रही है। इसको जो मसला है वो हर वक्त फेफड़े इसके ख़राब रहते हैं, हर वक्त खांसती रहती है, नाक से, मुंह से, आँखों से हर वक्त जो है पानी बहता रहता है। आपको इसके बड़े ही मैजिक रिजल्ट्स जो है हम आपके साथ शेयर करेंगे। जैसे ही हमने इसको ट्रीटमेंट दिया तो बड़े मैजिक रिजल्ट्स जो है देखने को सामने आए और जानवर ने बड़े अच्छे तरीके से अगले ही दिन जो है खाना पीना जो है शुरू कर दिया। इसी पूरी वीडियो आप जो है देखिएगा और इसके अंदर मैंने आपको पूरे का पूरा इलाज तफसील के साथ बताना है। लेकिन उससे पहले आप मेरे इस चैनल को पंजनत वेटरनरी क्लिनिक को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आप लोगों को जितनी भी मालूमात है वो आप लोगों से शेयर की जा सके। इनके मुताबिक ये बड़े परेशान थे, इन्होंने हमसे राब्ता किया। राब्ता करने के बाद हमने इसको मेडिसन दी और जैसे ही हमने इसको मेडिसन दी है तो इसके बड़े ही जादुई रिजल्ट्स हम लोगों के सामने आए हैं। जो मेडिसन हमने इनको दी है वो मैं आप लोगों से शेयर करता हूँ। इससे पहले जो फार्मर ने इस इलाके में मौजूद जितने भी लोकल पैरावेट्स हैं उनको बुलाकर इलाज करवाया, लेकिन जानवर जो है वो ठीक ही नहीं हुआ। तो जैसे ही हमारे पास ये केस रिपोर्ट हुआ है तो हमने इसका बड़े अच्छे तरीके से इलाज किया है, तवज्जो के साथ इलाज किया है और इलाज करने के बाद जानवर जो है माशाल्लाह से फीडिंग के ऊपर आ गया है। और आप इस वीडियो के अंदर देख सकते हैं कि इलाज के बाद जानवर जो है वो फीडिंग कर रहा है, उगल मार रहा है और जानवर के जो मालिक हैं वो इंतहाई खुश हैं कि हमारा जानवर पिछले 20 दिनों से ना कुछ खाया है ना कुछ पिया है और मुसलसल खांसता रहता है, फेफड़ों का इसे मसला है, आंखों से पानी बह रहा है, नाक से पानी बह रहा है, लेकिन अब ये जानवर जो है वो खाना पीना जो है शुरू हो गया और फार्मर बहुत खुश है कि डॉक्टर साहब आपने हमारी भैंस को जो है वो बचा लिया है अच्छा इलाज करके। तो आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है मेरी कि जब भी जानवर आप लोगों का बीमार हो तो आपके करीबी जो भी मुस्तनद वेटरनरी डॉक्टर मौजूद होते हैं आप उनसे रब्ता करके अपने जानवर को अच्छी से अच्छा जो है इलाज दें। शुक्रिया। जो मेडिसन हमने इस जानवर को लगाई हैं वो सारी की सारी मैं तफसील आप लोगों को बताता हूँ। इसको हमने इंजेक्शन जैक्सिनल दिया है 15 ml जो है 3 दिन और इंजेक्शन अमॉक्सिसिलिन जो है 3 दिन और इंजेक्शन पेनाकार्ड 15 ml जो है 3 दिन और साथ में हमने इसको एक स्पोर्टिव इंजेक्शन भी दिया है एमिविटॉल हाई 20 ml जो है 3 दिन।